दोस्तों, आज ये मिक्सर बनने के लिए आया, स्ट्रेंजर कंपनी का है और इसमें हमिंग आ रही है। और ये 2 मैकेनिकों पास से आ गया, पार्टी को मजबूरन इसको बेचने की मन बनाना पड़ा। हमने बोला कि ये कंप्लीट हो जाएगा और 6 महीने की फुल गारंटी के साथ इसको रिपेयर करके दे रहे हैं। और ये कंप्लीट होने के बाद इसका नेक्स्ट वीडियो डलेगा। नमस्कार दोस्तों, 3 दिन का समय लिया है इसमें।